अगर आपके पास भी कॉकटेल बर्ड है तो एक गलती तो बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि कॉकटेल के जो पूर्वज थे वो तो डायनासोर थे। अगर आप लोगों के कॉकटेल ने भी अंडे दिए हैं और उन अंडों में से बच्चे निकल गए हैं तो उन अंडों के जो छिलके हैं उनको हटाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जो अंडा अभी भी हैच नहीं हुआ है उसके ऊपर जाके ये छिलके चिपक जाते हैं और उस अंडे को खराब कर देते हैं। तो इसीलिए इन छिलकों को निकालना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और हाँ, नेस्ट बॉक्स में हाथ देने से पहले थोड़ा सा सावधानी बरत लेना, नहीं तो वो लोग हाथ में बाइट कर देते हैं और इमीडिएट खून निकलना भी स्टार्ट हो जाता है। और हाँ, कोई भी सचमुच में मत मान लेना कि डायनासोर इन लोगों का पूर्वज है, वो तो मैंने मजाक में ही बोल दिया था। इन लोगों का हरकत देख के तो वैसा ही लगता है कि डायनासोर इन लोगों के पूर्वज थे।